नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे YouTube चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं जो है खांसी और जो है अस्थमा के बारे में। अगर आप लोग को बहुत खांसियाँ आती रहती हैं जी और आपको अस्थमा का प्रॉब्लम है तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, अपना घरेलू उपाय और बहुत ही आसान तरीके से आप इसे यूज कर सकते हैं। एकदम पूरा घरेलू उपाय है, आपको कोई चीज़ ज़्यादा ढूंढने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपको वीडियो में आगे बताएंगे। आगे बढ़ने से पहले चाहूँगा दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं अपने वीडियो की तरफ। हमें क्या करना है, अस्थमा और खांसी के लिए पुरानी से पुरानी खांसी हो और आपको अस्थमा का प्रॉब्लम हो तो पक्का 100% इस नुस्खे से आपको बहुत ही आराम मिलेगा और आराम से आप इसे ठीक कर सकते हैं। आप घरेलू उपाय से आपको कहीं बाज़ार हाट में दवा की ज़रूरत नहीं है, ना तो कोई आपको दवा ख़रीदने की ज़रूरत है। आप महंगी से महंगी सिरप पी रहे हैं तब भी आपको खांसी नहीं ठीक हो रही है, तो इसके लिए आपको सिर्फ ये उपाय करेंगे तो आपका खांसी 100% ठीक हो जाएगा। इसके लिए दोस्तों हमें आधा ग्राम पिसा हुआ फिटकरी लेना है, एकदम बारीक पीसी हुई फिटकरी चाहिए आधा ग्राम, और 1 चम्मच शहद चाहिए। इसमें 1 चम्मच शहद और आधे ग्राम फिटकरी आप उसे मिलाकर अगर सुबह शाम अगर चाटते हैं तो आपका खांसी और दमा का अगर प्रॉब्लम है तो भी बहुत ही आराम से ठीक हो जाएगा और बहुत सरल उपाय है। और दूसरा उपाय इसके लिए है, आप 1 चम्मच पीसी हुई फिटकरी ले लें, एकदम बारीक पीसी हुई, और आधा कप गुलाब जल मिलाकर अगर सुबह शाम अगर आप सेवन करते हैं तो आपकी दमा का भी प्रॉब्लम बहुत ही आराम से ठीक हो जाएगा। और अगर ये नुस्खा आप बराबर डेली करते हैं तो आपकी खांसी पुरानी से पुरानी खांसी जो रहेगी वो भी आपको ठीक हो जाएगी और आपका दमा का प्रॉब्लम भी ठीक हो जाएगा। तो ये बहुत ही घरेलू नुस्खा है और बहुत ही आराम से आप इसे घर पे कर सकते हैं। आपको कोई चीज़ ढूंढने की ज़रूरत इसमें नहीं पड़ेगी। तो अगर दोस्तों आपको ये एक बार इसे यूज ज़रूर करें। ज़्यादा महंगा आपको कुछ इसमें ढूंढने की इंग्रेडिएंट जो है इसके ज़्यादा महंगे नहीं हैं, तो आपको कहीं ढूंढने की ज़्यादा ज़रूरत भी नहीं है कोई चीज़ की। तो आप इसे एक बार ज़रूर यूज कीजिए। अगर आपको खांसी की प्रॉब्लम है तो आप इसे ज़रूर यूज कीजिए। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए दोस्तों। जय हिंद।